दोस्तों ये पावर लाइट की प्लेट है, देखिए पानी लगने के कारण कैसे ख़राब हो गई है। ये RGB प्लेट है, तो ऐसे पानी लग जाए, मस्त ख़राब हो जाए प्लेट तो क्या करना चाहिए दोस्तों। इस प्लेट का एक ही मात्र उपाय है कि इसको आप रिप्लेस करें, क्योंकि आप इसको अगर रिपेयर भी करते हैं तो बहुत ज़्यादा LED लगती हैं, जो कि इसकी कॉस्ट से इसकी कीमत से ज़्यादा हो जाएगा। और LEDs के अंदर पानी वगैरह जाने के कारण क्या होता है, LED ख़राब हो जाती है, तो बाकी की जो LED है आपको प्रॉब्लम देती रहेगी। तो इस प्लेट को आप डायरेक्ट रिप्लेस करें। दूसरा, इसमें रिपेयरिंग का आप बिल्कुल कोशिश बेकार रहता है। देखिए कितना बहुत ज़्यादा रस्टी हो गई है। आप क्लीन भी करेंगे तो भी इसमें से बहुत सारी LED आपको ख़राब मिलेगी और रिपेयरेबल नहीं है, तो इसको आप डायरेक्ट रिप्लेस करें।